أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام علیکم ناظرین, پروگرام ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان حوریہ فہیم. ناظرین, مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جو نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم اٹھا کر جہان میں عشق و محبت کا پرچار کر رہے ہیں اور اس طرح دلوں میں, نظروں میں, ذہنوں میں اور روحوں میں محبت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نور بھر رہے ہیں. نعت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بڑھانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور بہت اہم ذریعہ ہے, اور اسی کام کو انجام دینے کے لیے ہمارا یہ پروگرام ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاری اور ساری ہے. اس دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ ثنائے سرکار ہے وظیفہ اور قبول سرکار ہے تمنا, سرکار ہماری ثنا خوانی قبول فرمائیں. میرے ساتھ جو مہمان شخصیات ہیں ان کا تعارف کرواتی چلوں. میری پہلی مہمان شخصیت ہم سب کی جانی پہچانی, ہمارے پروگرام کی جان شان اور تابندگی ہمارے ساتھ موجود ہیں, محترمہ تابندہ لاری صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھی بات تم نے کہی, محمد علی زہوری نے کہا کہ نبی کو نور کہنا تو ایک ادنا سی عبادت ہے, جہاں ذکر محمد وہ ساری بزم نورانی. جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں یہاں پہ, ہم سب مل کے اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں, تو وہ اللہ تعالیٰ ہمیں سعادت ہوتی ہے. بالکل بالکل. اور ہمارے ساتھ جو دوسری شناخواہ ہیں ان کا بھی تعارف کروا دوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں مہوش حمید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور ایک اور نیا نام ہمارے پروگرام میں میرے خیال میں پہلے بھی تشریف لا چکے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں سعدیہ مدثر. السلام علیکم. نعتیہ کلام شامل کرتے ہیں اور پیش کر رہی ہیں مہوش حمید صلی اللہ علیہ وسلم. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے, مدینے سے بلاوا آ رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی, یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی, مدینے والا ہی بلوا رہا ہے, مدینے والا ہی بلوا رہا ہے. جی آپا مہوش زہوری صاحب نے کہا کہ آرزو کرے تو کرے آدمی مدینے کی, ہو ہی جائے گی ایک دن حاضری مدینے کی. آپ نے بہت اچھا پڑھا, آپ کی آواز بھی بہت اچھی ہے. شروع میں ذرا سا لگا کہ تھوڑی سی لرزش ہے, مگر اوور آل آپ نے بہت اچھا پڑھا. چلیں ماشاء اللہ, اب سنتے ہیں سعدیہ مدثر ہمیں کون سا کلام سنا رہی ہیں. جی سعدیہ صلی اللہ علیہ وسلم. سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے, سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے, اور شوق طلب معتبر چاہیے, سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے, اور شوق طلب معتبر چاہیے, ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر, ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر, آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے, گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے, سارا ماحول جلووں سے معمور ہے, گوشہ گوشہ مدینے کا
पुर नूर है, सारा माहौल जलवों से मामूर है। शर्त ये है कि ज़र्फ़े नज़र चाहिए, शर्त ये है कि ज़र्फ़े नज़र चाहिए। देखने को कोई दीदबर चाहिए। माशाल्लाह, बहुत सादिया, बहुत मीठा पढ़ा आपने, अच्छा पढ़ा और कंट्रोल के साथ, कंट्रोल के साथ। और जैसे आपका शर्त ये है ना, ये एक हिस्सा हुआ, फिर आपने वो उसको कलाम को बहुत ही जज करके और आपने समझा के पढ़ा, बहुत अच्छी है, शाबाश, माशाल्लाह, सुभानअल्लाह। नाज़रीन प्रोग्राम में एक कॉलर है, उन्हें शामिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी कॉलर कहाँ से बात कर रही हैं? ज़ैनब बात कर रही हूँ, खानपुर से। जी ज़ैनब, नात पेश कर रही हैं। जी आप कैसी हैं? आपा कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र बेटा, अल्लाह का शुक्र। आला उसका कलाम पेश करूंगी। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वहाँ क्या जो तो करम है, शहे बतहा तेरा। वहाँ क्या जो तो करम है, शहे बतहा तेरा। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। एक और कॉलर हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, बुरियाबाजी से एमन बात कर रही हूं। एमन बात कर रही हैं कमालिया से। जी एमन, बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए मौत ठहर जा, मदीने तजा लवा। मौत ठहर जा, मदीने तजा लवा। सुभान अल्लाह। एक और कॉलर है हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहां से बात कर रही हैं? मुनियाती, मैं बिल्किस नाफशा से। जी बिल्किस, नात पेश कीजिएगा। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी मुनियाती, मुझे 4 साल मुकम्मल होने वाले हैं इस प्रोग्राम में कॉल करते हुए। अरे वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए जी बिस्मिल्लाह। इसलिए मैंने कहा आपको बताऊं, मगर पता नहीं आऊंगी कब, शामिल कब होंगी। चले अभी तो आप शामिल हो ही जाती हैं, माशाल्लाह आपकी नाज जरूर शामिल होती है ना, इस तरह भी आप शामिल होती हैं, माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुशबू है दो आलम में तेरी, है गुलचीदा। सुभान अल्लाह। एक और कॉलर है हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं सुम्बुल लाहौर से बोल रही हूँ। जी सुम्बुल, दांत पेश कीजिएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप कैसी हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लाइन कट गई, लाइन ही ड्रॉप हो गई इनकी। और कॉलर हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? अदीला महमूद हाफिजा बात से। जी अदीला, नात पेश कीजिएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐ रसूले खाता मुल्मुर्सलीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। है अकीदा ये अपना, बासिद को यकीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। माशाल्लाह। जी आपा ज़ैनब थी खानपुर से, वाह क्या जुदो करम है, शहे बतहा तेरा। सही पढ़ा उन्होंने। अच्छा एमन, ऐ मौत ठहर जा, मदीने नू जा लवा। हाँ, पंजाबी की नात अच्छी, ये वो भी सही पढ़ रही थी जैसे पढ़ा गया है ना। बिल्किस थी नवाबशाह से, खुशबू है दो आलम। बिल्किस ने बताया कि 4 साल होने वाले हैं, 4 सालों में
माशाल्लाह बहुत ही ज्यादा इम्प्रूव किया जी हाँ, और अच्छा शुरू किया था उनने, बस लाइन कट गई तो पूरा सुन नहीं सके। अदीला थी हाफिज आबाद से, रसूल अमी, हाँ इन्होंने भी अच्छा पढ़ा। अच्छा इनका जो खातामुल बहुत बड़ा करके बसत को नहीं है, बेहे है, ठीक है। चलें जी नाज़िम, प्रोग्राम में एक छोटा सा वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे और इस यकीन के साथ जा रहे हैं कि आप हमारे साथ रहेंगे। नाज़िम, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। प्रोग्राम आप देख रहे हैं सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमारे साथ इस वक्त जो मेहमान हैं उनका नाम है महविश हमीद। इनसे सुनते हैं कि हमें कौन सा कलाम सुना रही हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लु अलैहि व आलिही, सल्लु अलैहि व आलिही, सल्लु अलैहि व आलिही, सल्लु अलैहि व आलिही, सल्लु अलैहि व जो चाहे चांद को तोड़ दे, उन्हें इख्तियार दिया गया, उन्हें इख्तियार दिया गया, वो फिर उसके टुकड़ों को जोड़ दे, वो फिर उसके टुकड़ों को जोड़ दे, उन्हें इख्तियार दिया गया। सल्लु अलैहि व आलिही, जो अली की असर कजा हुई तो वो वक्त पर ही अदा हुई, छुपे आफताब को मोड़ दे, छुपे आफताब को मोड़ दे, उन्हें इख्तियार दिया गया। सल्लु अलैहि व आलिही, सल्लु अलैहि व आलिही, सल्लु अलैहि व आलिही। माशाल्लाह जी, महविश आपने ये नात जिस तरह से पढ़ी गई है, आपने अपने अंदाज में पढ़ी, दूसरे अंदाज में पढ़ी, अच्छा आपने दुरूद शरीफ को उसके साथ शामिल किया, थोड़ी सी जो अंतरे में ना वो जो वो क्या था, वो फिर उसके तो इख्तियार पे ना आप पक्का नहीं थी, ठीक है, उस पर मेहनत करो, ओवरऑल बहुत अच्छा है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, आपने अपनी क्रिएटिविटी की बहुत अच्छी बात है। सुभान अल्लाह। आप सुनते हैं सादिया मुदस्सर से कि सादिया हमें कौन सा कलाम सुना रही हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कभी ऐसी हाजिरी हो जी आपा। माशाल्लाह बहुत सेंस है आपको नात पढ़ने का, बड़ा उबूर है, और लेकिन जैसे आपने अंतरे पढ़ा ना पहले उसकी अस्थाई की अंतरे की दूसरी लाइन में, मेरे सामने हो रोज़ा, वो परफेक्ट है ना। फिर आप रोज़े का मतलब ही ये है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हैं, फिर आपने उसमें आका कर दिया, तो ज़रूरत नहीं थी, अब जैसे पढ़ रहे हैं वही ठीक है। कोई कोई लफ्ज़ ऐसे होते हैं ना, हम तब्दीली करते हैं तो कुछ का कुछ बन जाता है, ठीक है। मगर आपको सीखती हूँ किसी से, वेरी गुड, दिस इज़ नहीं ओके। देखो आप सुन सुन के, जैसे मैं, मुझे कुछ नहीं आता भाई, ना मुझे सारे गामा पता है, ना ये पता है कि C5 क्या होता है, मुझे कुछ नहीं पता, मैं ज़िंदगी भर सुनती रही लोगों को, और फिर कुछ अल्लाह की देन भी थी कुछ, ये बात है। तो आप लोग बड़े अच्छे तरीके सीखने के लिए, ज़रूरी नहीं है कि आप कहीं जाएँ, अगर परफेक्टली कोई ना सिखा रहा हो तो रटाना नहीं। तो ये बहुत भाई, तुम तो बनी बनाई नात खान, दोनों बच्चियाँ, अब दोनों दफ़ा से ऐसे बच्चे आ रहे हैं कि हम क्या करें, हम अपनी महारत का इजहार नहीं कर पाते, वही करें क्या। बट वेरी गुड, बहुत अच्छा आपका प्रोग्राम का मियार हो गया, अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे साथ एक कॉलर उन्हें शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कॉलर कहाँ से बात कर रही हैं?
देखा मैंने पहचान लिया मैंने पहचान लिया जी इफरानात पेश कीजिए बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो कैफ शाबाश याद रहेगी तैबा कि वो कैफ हवा याद रहेगी माशाल्लाह एक और कॉलर है हमारे साथ अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम एक्साइटमेंट होती रही है ड्रॉप भी हो गई कॉल अस्सलाम वालेकुम हमारे साथ कोई और है नहीं है जी आप इफ्रा पेश करेंगे बड़ा अच्छा कहा था भाई शुरू बड़ा अच्छा किया था सही इंशाल्लाह बहुत छोटी है अभी तो अच्छा आगे तक इंशाल्लाह लेकिन थोड़ा पक्का करें पक्का करें फिर पढ़ें कॉलर आए हमारे पास अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी कॉलर कहाँ से बात कर रही हैं खुरियाती मेरी 10 साल की सिस्टर है तो कीर जहरा उन्होंने नात सुनानी है हैदराबाद से कौन बात कर रही हैं तो कीर जहरा हैदराबाद से हाफिजाबाद से जहरा जहरा है हाफिजाबाद तो कीर जहरा देखें आप खुर्शीद अच्छा जी खुर्शीद नात पेश कीजिएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे कुर्बान प्यारे मुहम्मद तेरे कुर्बान प्यारे मुहम्मद गिर रहा हूँ मुझे भी संभालो अपने प्यारे नवासों का सदका अपने नवासों का आका या नबी मेरी झोली में डालो माशाल्लाह एक और कॉलर हमारे साथ अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी कॉलर कहाँ से बात कर रही हैं मैं मिसेस फारूक अलीपुर से बात कर रही हूँ कैसी हो आप नाम क्या है आपका मिसेस फारूक मिसेस हारून जी नात पेश कीजिएगा फारूक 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 बिस्मिल्लाह मदीने को जाए ये जी चाहता है मदीने को जाए ये जी चाहता है सुभानअल्लाह नाज़रीन प्रोग्राम में एक छोटा सा वक्फा है वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे और इस यकीन के साथ जा रहे हैं कि आप हमारे साथ नाज़रीन प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम आप देख रहे हैं सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ब्रेक पे जाने से पहले हमारे साथ कॉलर थी यहाँ पर खुर्शीद जहरा थी यहाँ पे जबात से बस छोटी सी आवाज थी तेरे कुर्बान जाऊं या मोहम्मद सही पढ़ा उन्होंने अच्छा मिसेस फारूक थी अलीपुर से मदीने को जाएं ये जी चाहता ये सैयद हाशमी साहब का पढ़ा हुआ बेहजाज रखनवी का वो कलाम है जो बचपन में हमने जब पढ़ना शुरू किया ना तो ये नात लाजमी होती थी बिल्कुल तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उन्होंने अच्छा पढ़ा चलें जी अब सुनते हैं महविश हमीद से कि महविश हमीद कौन सा कलाम सुना रही हैं बिस्मिल्लाह महविश सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे करम की जब नजर होगी अगर जाना मदीने में हुआ
के मारों का मकीने गुंबदे खिजरा को हाले दिल सुनाएंगे मकीने गुंबदे खिजरा को हाले दिल सुनाएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। महविश इसमें तुमने थोड़ी मेहनत नहीं की और खजरा नहीं खजरा और दूसरे ये कि जो अंतरा तुम ले गई ना बिल्कुल थोड़ा फर्क हो गया था तो उसको प्रैक्टिस करो। अस्थाई ठीक थी थोड़ा और करोगी तुम्हें एग्जैक्ट आ जाएगा। बाकी का घबरा घबरा के हाँ बहुत तुम घबरा कहाँ पर थी किसकी दहशत थी ये तो बताओ मुझे। जो नज़दीक होता है उसी की होती है भाई हम तो दूर हैं। ठीक है चलो चलें जी। सादिया मुदस्सिर हमारे साथ। सादिया से सुनते हैं कि हमें कौन सा कलाम सुना रही जी। सादिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोजा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं। मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अरशे आज़म से जिसकी बड़ी शान है रोज़ा मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है। रोज़ा मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है। जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं। जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं। एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है। एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है। ये कलाम मैंने सबसे पहले मरहूम आमिर लियाकत से सुना था। अच्छा अच्छा। और मुनीर कुसूरी साहब का उसके बाद फिर मैं माशाल्लाह सब लोग पढ़ते हैं। हमारी जो हिना नसरुल्ला ने बहुत अच्छा पढ़ा इसको बहुत प्यारा पढ़ा है। तो आपने भी बहुत अच्छा पढ़ा है। और आप इसी तरह अगर रियाज करती नहीं अपना ना सीखना तो नहीं सीखा तो आपका मुझे पक्का लग रहा है तो आप रियाज करती रहेंगी तो इंशाल्लाह जब हम ना होंगे तो आप जैसे बच्चे सब होंगे मौजूद ना। क्या कहा है किसी ने कि हमें खबर है कि हम हैं चला गया आखिर शब हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला है। जिस महफिल में जो बच्चे बच्चियां आती हैं माशाल्लाह यही हैं भाई आगे के सफर चलाने वाले। इंशाल्लाह चलो बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ अपनी मेहमानों का आपका आप सब तशरीफ लाते हैं हमारी महफिल सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सजा पाते हैं। अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। इंशाल्लाह उल अजीज नए मेहमानों के साथ जिंदगी बगैर फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हुरिया फहीम को इजाजत दीजिए। आखिर में आपस से कलाम सुनते हैं। ये वो नाते मैं से बधाई उन्हीं की कि क्यू टीवी जब शुरू हुआ जी जी डे वन से मैं हाँ फिजिकल नहीं थी पर ये हंगोरा साहब ने रिकॉर्ड की थी अपने प्रोडक्शन के लिए तो मैं पढ़ती सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो एक रात चरागाह हुआ जमाने चरा हुआ जमाने में हवा भी हो गई शामिल दिए जलाने में वो
दर्द कामिल हुजूर आए के जब था वक्त के खजाने में वो एक रात बजुज सलाम दुरूदार कुछ न मैंने सुना बड़ा सुकून है नाते नबी सुनाने में बड़ा सुकून है नाते नबी सुनाने सरकार तवज्जो फरमाई सरकार तवज्जो फरमाई मोहताज नजर है हाल मेरा मोहताज नजर है हाल मेरा सरकार तवज्जो फरमाए सरकार तवज्जो फरमाए मैं कर के सितम आया हूँ बहुत शर्मिंदा सा आया हूँ बहुत शर्मिंदा सा सरकार तवज्जो फरमाए सरकार तवज्जो फरमाए मोहताज नजर है हाल मेरा मोहताज नजर है हाल मेरा सरकार तवज्जो फरमाए सरकार तवज्जो फरमाए